अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबके घरों में खैर आफियत रखे। मेरी छोटी दुनिया जो है वो उसकी तबीयत ठीक नहीं है। एक बेटा है मेरा जो बड़ा अरशमान, उसकी भी रात से तबीयत ख़राब है और बेटी की भी कल दिन से ही ख़राब है और फीवर भी है, साथ कफिंग है और वॉमिट्स आ रही हैं। तो बस मैं भी इसी वजह से काफ़ी लेथार्जिक सी हुई हूँ क्योंकि रात को भी इनके साथ जागती रही हूँ। रात को भी इनकी तबीयत ठीक नहीं थी और अभी भी आप देख रहे होंगे कि अब्रेश क्या हुआ आपको। बताएं क्या हुआ। वो देखिए मेडिसिन का ढेर एक पड़ा हुआ है मेरे उसके सराहने, बेड के सराहने। तो इधर बैठ जाए आराम से बैठे। अब बताएं आपको क्या हो गया। बताएं क्या हो गया है। तबीयत ख़राब हो गई हो। तो गाइस दुआ कीजिएगा मेरे बच्चों की तबीयत जो है वो जल्दी से ठीक हो जाए और ये बिल्कुल अपनी रूटीन में वापस आ जाएं। ये क्या कर रही हैं आप। ये क्या कर रही हैं। बताएं। मेडिसिन दूँ आपको। मेडिसिन टाइम होने वाला है आपका। दे दूँ। स्ट्रॉबेरी वाली तो फिनिश हो गई है। एक एंटीबायोटिक इसको मैंने दी थी, वो उसकी डोज जो है ना वो ख़त्म हो गई है। अब बनाना वाली कौन सी है। अच्छा ठीक है चलिए हम बनाना वाली। ये वाली स्पून है। अच्छा ठीक ओह अच्छा चलें ठीक है गाइस, अपना ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद। बाय बाय कहूँ। बाय बाय कहती हूँ ना। अच्छा मुझे और मेरी फैमिली को दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।